Channel is vlog here Anvesha. So guys, in today's video I'm going to eat yellow foods for 24 hours. So let's get started with today's video. ओके सो गाइज चैलेंज वो कल से स्टार्ट होगा। आज मैं व्लॉग इसलिए स्टार्ट की हूँ क्योंकि आज मैं सारे प्रिपरेशंस करूँगी, लाइक येलो फूड्स के सब तैयारी करूँगी। कुछ फूड्स घर में है, कुछ फूड्स ख़रीदना होगा, मीन्स फूड्स। सोया सारी तैयारी मैं आज करूँगी, तो मैं बस उसी का व्लॉग बनाऊँगी। एंड देन चैलेंज कल से स्टार्ट होगा। एंड देन आई हैव टू ईट येलो फूड्स फॉर 20। बेसिकली अभी मैं जा रही हूँ रिलायंस फ्रेश, जो मेरे घर के लाइक थोड़ी दूर है। उधर से मैं येलो फूड देखूँगी एंड जो मुझे येलो फूड मिलेगा एंड मैं उसे खरीदूँगी। सो या बेसिकली अभी मैं जा रही हूँ शॉपिंग पर, येलो फूड शॉपिंग पर। सो या अब मैं आपको मिलती हूँ उधर जाकर। रिलायंस फ्रेश पहुँच गए हैं। यहाँ पे मैगी के काउंटर में मैं आ गई हूँ और यहाँ पे ये येलो कलर के होंगे, तो ये 2 ले रही हूँ मैं। सो एंड यहाँ से एक बड़ा मैगी का पैकेट ले लेते हैं। ओके सो यहाँ पे और देखते हैं येलो फूड्स। यहाँ पे तो सिर्फ हल्दी पाउडर वगैरह वगैरह है। सो और येलो फूड में तो मुझे भी कुछ मिल नहीं रहा है मैगी के अलावा। उस काउंटर पे चलते हैं। गाइस मुझे येलो फूड में जो मिला वो मैं ले ली हूँ यहाँ से। एंड काफ़ी सारी चीज़ें घर में है, तो वो मैं नहीं ले रही हूँ जो घर पे है। तो लाइक मुझे नूडल्स मिले, वो मैं ले ली। एंड और देख रही हूँ कि और क्या मिलता है। ये भैया पापा अभी और तो मुझे कुछ येलो फूड में नहीं दिख रहा है। सब यहाँ पे अलग अलग कलर्स के। अपने लिए आइसक्रीम ले रहे हैं। अपने लिए ओरियो आइसक्रीम भी ले लिया। मुंह दिखाओ अपना, मास्क के अंदर से कैसे दिखाएगा। चले बैठ के खा ले। ओके तो चैलेंज कल से चालू हो रहा है, अभी तो खा सकते हैं ना। ये चैलेंज कल से चालू हो रहा है, तो अभी तो खा ही सकते हैं। ये वो सामान है जो मैंने रिलायंस फ्रेश से लाया है। सो ये है ये सफोला, जिसका कलर येलो निकलता है। सो इसके पहले भी मैं खाई हूँ एंड ये मुझे अच्छा भी लगता है। सो ये एंड देन मैगी का बड़ा पैकेट। एंड सो ये भी मैगी है, बट ये इसका नया ब्रांड निकला है। मैं कल चैलेंज में इसे पहली बार ट्राई करने वाली हूँ। ये मैंने आज के पहले कभी खाया नहीं है। सो या एंड देन ये मैंने मिंटोस लिया है। ये रेनबो कलर का है। सो इसमें येलो भी होगा, तो मैं बाकी सब तो नहीं खाऊंगी, बट इसका येलो खाऊंगी। एंड ये तो ऑल्सो लाइक अ कीवी लाई हूँ, तो ये मेरे चैलेंज के लिए नहीं है, ये तो ऐसे ही है। ओके सो यार गाइस, बेसिकली हम येलो फूड ही खरीदने गए थे, तो ये सब है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो घर पे है एंड काफ़ी सारी मम्मी बनाएगी। एंड ऑल्सो कल चैलेंज स्टार्ट होने के बाद मैं लोकल दुकान से और कुछ सामान खरीदूँगी, लाइक चिप्स वगैरह जो लाइक येलो कलर में होंगे। सो या एंड अभी रात भी हो गया है, तो अब मैं आपको मिलूँगी सीधा कल सुबह मॉर्निंग वॉक पे। सो या तो अब मैं आपको मिलती हूँ सुबह मॉर्निंग वॉक पे। अभी हम मॉर्निंग वॉक पे आए हैं, तो सुबह सबसे पहले दिन मॉर्निंग वॉक से ही स्टार्ट होता है। ओके सो अभी हम आए हैं मॉर्निंग वॉक में। ओके सो उधर सन देखिए आप। ओके सो आप वो सन देख सकते हैं। तो चलिए आगे चलते हैं, मेरे पापा आगे चल गए। अपने फेवरेट जगह पे जहाँ पे छोटे छोटे पपीज हैं, अगर तो डेली बिस्किट्स मैं लाती हूँ उन लोगों के लिए। जो पार्ले जी मैंने कल खरीदा था, उसमें से मैं एक उनको दे रही हूँ। तो पूरा ही लेके चल गया वो। उधर यार अपना भी निकल गए घर के लिए। तो गाइस अब मैं आपको मिलती हूँ सीधा घर जाकर। बाय। मैंने येलो टॉप भी पहन लिया है। ओके सो मॉर्निंग वॉक से आने के बाद थोड़ा देर रेस्ट करने के बाद मैं फ्रेश हुई एंड अभी मैं फ्रेश हो गई हूँ और अभी मैं जा रही हूँ ब्रेकफास्ट करने। ओके सो मैं येलो ब्रेकफास्ट में अभी ये जो
मसाला मैगी खरीदे थे, ये 2 पैकेट्स हैं। तो या तो अभी मैं इसे बनाऊंगी। ओके सो अभी ब्रेकफास्ट में है ये मैगी एंड देन तो चलिए अब मैं इसे बनाने जा रही हूँ। मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया मैगी एंड मैगी काफ़ी टेस्टी था। पहली बार मैंने ट्राई किया और बहुत ही टेस्टी लगा मुझे। ओके सो ब्रेड टॉस का रैपर इधर है। मैंने मैंने इस बाउल में निकाल लिया है। ओके सो इसमें सारे कलर है, डार्क ग्रीन, येलो, ऑरेंज एंड पिंक। सो यहाँ मैं सिर्फ येलो खाऊंगी। सो इसमें 3 येलोज है, 3 येलोज मिंटोस। ओके सो यहाँ गाइस मिंटोस खा लिया मैंने और अब थोड़ी देर रेस्ट लूंगी एंड देन देखते हैं उसके बाद क्या खाते हैं क्या करते हैं। अभी का टाइम हो रहा है 12 o'clock एंड अभी मैं जा रही हूँ 2 hours के लिए पढ़ाई करने। एक्चुअली अभी एग्जाम खत्म हो गया है बट 8 क्लास का बुक अभी मैं 8 में जाऊंगी। सो यार 8 क्लास का बुक का मैं पढ़ूंगी एंड ऑल्सो आज मैं कंप्यूटर पढ़ रही हूँ एंड कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम एंड ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पढ़ रही हूँ। पढ़ाई कंप्लीट हो गया एंड अभी का टाइम हो रहा है 1:55, मतलब लगभग 2 बज गए हैं और यह पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया एंड अभी मैं यहाँ पे पढ़ रही थी। ओके सो पढ़ाई कंप्लीट हो गया है एंड अभी थोड़ा देर बाद खाना खाएंगे क्योंकि अभी 2 मतलब लगभग बज गए हैं। तो अभी कुछ लाइक भूख पैक करा गया तो स्नैक्स के लिए मैं खाऊंगी पार्ले। अभी मैं जा रही हूँ खाने फॉर स्नैक्स पार्ले जी। अभी मैं थोड़ी देर बाद जाऊँगी खाना खाने। अभी मैं पार्ले जी खाऊंगी एंड गाइज आप भी ट्राई। जो क्राफ्ट वाला चैनल है रुके दिखाती हूँ। क्राफ्ट वाले चैनल में 78 सब्सक्राइबर्स हो गया है। आज 78 सब्सक्राइबर्स हो गए मेरे आर्ट बाय अन्वेषा वाले चैनल में। और ये कहाँ क्या, हाँ ये देखिए गाइस 3.7K व्यूज़, 3.7K व्यूज़ हुआ है मेरा इस वीडियोस में और एक में एंड इसमें 428। ऑल्सो इस हाउ टू मेक किचन वॉल हैंगिंग में 1.5K व्यूज़ हुआ है। सो या एंड बाकी सब में नॉर्मल 10 व्यूज़, 5 व्यूज़, 10 व्यूज़, 11 व्यूज़। बट ये जो 3.7K व्यूज़ गया ना, मैं बहुत ही खुश हूँ। और मेरे क्राफ्ट वाले चैनल में भी 78 हो गया है। बहुत जल्द 80 सब्सक्राइबर्स हो जाएगा। सो या खाना रेडी है, वो है ये येलो पुलाव एंड देन ये पापड़। ये भी येलो कलर का, इसमें लाइट बहुत आ रहा है। ओके तो खाना मेरे सामने, मेरे को बहुत ही कस के भूख लगा है एंड अभी मैं जा रही हूँ खाने एंड देन खाने के बाद मैं आपको मिलती हूँ। के बाद पूरा अंधेरा हो गया है एंड स्नैक्स भी हो गए हैं तो अभी मैं सीधा खाऊंगी रात का खाना। तो मैं रात का खाना खाते समय आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय। एंड अभी मैं जा रही हूँ मैंने खाना खा लिया एंड अभी मैं जा रही हूँ कुछ पेंटिंग्स वगैरह करने। और अभी मैं एक नया पेंटिंग बना रही हूँ, वो हाफ बना है, मैं आपको दिखाती हूँ। ओके सो गाइस एंड ऑल्सो थोड़ा सा मैंने थोड़ा खा भी लिया। सो ये स्नैक्स के लिए है अभी। और ओके सो ये ड्राइंग कॉपी है, वो आधा ही हुआ। ये एक ठो मधुबनी पेंटिंग था एंड ये वाला। तो मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये कैसा लगा। ये मेरा फर्स्ट फेस वाटर पेंटिंग है। मैंने फ़र्स्ट टाइम इसे ट्राई किया है। फर्स्ट टाइम वाटर कलर से मैंने आइज़ बनाया, लिप बनाया। सो ये उतना अभी अच्छा नहीं है तो मैं इसे दोबारा ट्राई करूँगी। एंड काफ़ी सारी चीज़ें बचे, जैसे कि यहाँ पे मन टिक्का, देन ये नेकलेस, ईयररिंग्स, बहुत सारी चीज़ें बचे इसमें करना। सो अभी मैं वही कर रही हूँ। यहाँ पे सारे पेंटिंग्स के सामान है, यहाँ पे पेंट ब्रशेज़ हैं, तो अभी मैं वही कर रही हूँ। सो यहाँ मैं इसे कंप्लीट कर रही हूँ अभी एंड अभी का टाइम 6:53 हो रहा है। सो आप मुझे ज़रूर बताना कि पेंटिंग कैसा लग रहा है। तो गाइस मैंने 7 बजे पेंटिंग चालू किया था और अभी 8 बज रहा है, 1 घंटा हुआ। ओके सो यहाँ मेरा जो टॉप चेंज है वो इसलिए है क्योंकि पेंटिंग करते करते मेरा वो वाला येलो टॉप में पेंट गिर गया है। रुको मैं आपको दिखाती हूँ। एंड ऑल्सो मैं वो जो पेंटिंग कर रही थी वो भी अभी फिनिश नहीं हुआ। एक्चुअली मैं कुछ और बनाने लग गई थी। दिया पेंटिंग मैं कर रही थी एंड मैं आपको दिखाती हूँ वो कैसा है। ओके सो ये देखिए टॉप में यहाँ पे ऑरेंज कलर का कैमरा में देख नहीं रहा है, यहाँ पे ऑरेंज कलर का पेंट गिर गया तो मम्मी अभी इसे धोने के लिए डाल रही है। सो यहाँ मैंने येलो टॉप ही दोबारा पहन लिया। सो यार ये क्रॉप टॉप है। मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं जो दिया पेंटिंग की है वो कैसा है। ये बबल रैप वाले प्लास्टिक में रखा है ताकि टूट ना जाए।
मैं आपको जल्दी जल्दी दिखा देती हूँ, इसको ऐसे निकाल दो। ओके सो ये है वो दिया का पेंटिंग्स जो मैंने लाइक किया था ऐसे ही। मुझे बताना कि ये कैसा लग रहा है। एंड ये बड़ा साइज वाला। सो यार ये सारे वो दियाज हैं। सोच रही हूँ कि अभी लाइक खाना खाया हुआ काफ़ी देर हो गया एंड अभी लाइक मैगी दोबारा से बनाई, क्योंकि मैंने बड़ा वाला पैकेट भी लाया था, तो अभी दोबारा मैं मैगी वापस से बनाने जा रही हूँ। ओके सो ये रहा मैगी का पैकेट एंड अभी मैं जा रही हूँ बनाने। सो यहाँ मैं आपको मिलती हूँ बनाने के बाद। मैगी रेडी है, सॉरी मैगी, और यहाँ पे भैया खा भी लिया अपना। ओके सो कोई बात नहीं, अभी मैं जा रही हूँ ये मैगी खाने और अभी का टाइम 8:15 हो रहा है। ओके सो अब हम लोग डायरेक्ट सीधा रात को 10 बजे खाना खाएंगे। तो अभी मैं जा रही हूँ ये मैगी फिनिश करके फिर मैं आपसे मिलती हूँ। ओके सो गाइस अभी रात हो गया एंड अभी का टाइम हो रहा है 10 o'clock। सो अभी रात का खाना के लिए यहाँ पे येलो कलर का चाउमीन मम्मी ने बनाया है। ओके सो यार गाइस अब मैं यहीं पे व्लॉग एंड कर रही हूँ, क्योंकि रात का खाने के बाद मैं सो जाऊँगी। सो यार ये था मेरा डिनर एंड इसके बाद मैं सोने जाऊँगी। सो बाय गाइस, सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग।